तो लाडले, जैसा कि तुझे पता ही लग गया होगा ये बात कि आज से आरसीबी का मैच चालू है। ओके, तो आज से ले करके जब तक के फाइनल रिज़ल्ट नहीं आ जाता इसका, तब तक के मुझसे बात मत कर लियो तू। लड़ाई है तेरे से मेरी, अंडरस्टूड? क्योंकि लाडले अपने बीच टीम को लेके लड़ाई बोले तो डिस्पॉसिबल। चल ठीक है।